षष्ठी काव्य संग्रह। मैं प्रभात कुमार विश्नोई अपने सभी श्रोताओं, अपने सभी व्यूअर्स का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। साथियों नमस्कार, मैं प्रभात कुमार विश्नोई षष्ठी काव्य संग्रह में अपने सभी श्रोताओं, अपने सभी व्यूअर्स का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। साथियों, आज मैं अपनी कविता निंद्रा लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। हम सब जानते हैं कि गर्मी के सीजन में पानी की कितनी किल्लत हो जाती है। हमारे इसी क्षेत्र में नगर पालिका द्वारा जगह जगह पर टैंकरों के द्वारा पानी सप्लाई किया जाता है। मुझे याद आता है कि जंतर मंतर पर विगत वर्षों में अनेक नागरिक नरमुंड लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे थे। क्यों? क्योंकि वहां कृषि हेतु जल नहीं, वहां पीने के लिए जल नहीं। वहां से लोगों ने पलायन शुरू कर दिया और ये हाल आज नहीं तो धीरे धीरे कल सभी जगहों पर दिखाई दे सकता है। तो प्यारे साथियों, हमें चाहिए कि हम जल का संरक्षण करें, लेकिन क्या हमें लगता है कि हम आज भी नींद में हैं, सोए हुए हैं। और इसीलिए इस कविता का शीर्षक रखा गया है निंद्रा। तो आइए शुरू करते हैं अपनी कविता निंद्रा। सदा वाहिनी नदियां सूख रही, सदा वाहिनी नदियां सूख रही, किस और चली जल की धार, पल पल घटता जाता है मानव जीवन का आधार, मानव जीवन का आधार। सदा वाहिनी नदियां सूख रही, किस और चली जल की धार, पल पल घटता जाता है मानव जीवन का आधार, मानव जीवन का आधार। भीषण गर्मी जब आती है, भीषण गर्मी जब आती है, त्राही त्राही मच जाती है। भीषण गर्मी जब आती है, त्राही त्राही मच जाती है। वर्षा के मेघों की धारा हर तरफ उत्पात मचाती है, हर तरफ उत्पात मचाती है। जल धारण कर रूप विकराल, जल धारण कर रूप विकराल, बनता जाता जीवन का काल, बनता जाता जीवन का काल। कालिदास बना मनुज, कालिदास बना मनुज, काट रहा वृक्षों की डाल, काट रहा वृक्षों की डाल। खेती डूबे डूब गांव रहे, खेती डूबी डूब गांव रहे। सिर पर छत की ना छांव रहे, सिर पर छत की ना छांव रहे। देखा जिधर जल ही जल, देखा जिधर जल ही जल, जल में हरदम पांव रहे, जल में हरदम पांव रहे। खेती डूबी डूब गांव रहे, सिर पर छत की ना छांव रहे। देखा जिधर जल ही जल, जल में हरदम पांव रहे। कैसा अनुपम विरोधाभास, घोर संकट का होता आभास। कभी सुनामी सी लहरें घर में होती, कभी पीने को ना होता पानी पास, न कभी पीने को होता पानी पास। कैसा अनुपम विरोधाभास, कैसा अनुपम विरोधाभास। घोर संकट का होता आभास, कभी सुनामी सी लहरें घर में होती,
कभी पीने को ना पानी होता पास, न कभी पीने को पानी ना होता पास। तटबंध हो रहे निस्सहाय, तटबंध हो रहे निस्सहाय, व्यर्थ हो रहे हैं सब उपाय, व्यर्थ। तटबंध हो रहे निस्सहाय, व्यर्थ हो रहे सब उपाय। प्रकृति का तांडव जब होता है, मुख से निकले हाय हाय, मुख से निकले हाय हाय। तटबंध हो रहे निस्सहाय, व्यर्थ हो रहे सब उपाय। प्रकृति का तांडव जब होता है, मुख से निकले हाय हाय, मुख से निकले हाय हाय। संरक्षण अब जल का हो, संरक्षण अब जल का हो, आवश्यक काज न कल का हो। कल तो प्रलय को आना है, अभाव आज ना जल का हो, अभाव आज ना जल का हो। संरक्षण आज जल का हो, संरक्षण अब जल का हो, आवश्यक काज न ये कल का हो। कल तो प्रलय को आना है, अभाव आज न जल का हो, अभाव आज न जल का हो। जल की धारा किस ओर चले, जल की धारा किस ओर चले, विज्ञान का भी क्या कोई जोर चले। इच्छा से खेतों में जाए वो, या समुद्र की ओर मुड़ जाए वो। जल की धारा किस ओर चले, विज्ञान का भी कोई जोर चले। इच्छा से खेतों में जाए वो, या समुद्र की ओर मुड़ जाए वो, या समुद्र की ओर मुड़ जाए वो। समृद्धि के सपने साकार बने, समृद्धि के सपने साकार बने, सचेत अगर सरकार बने। समृद्धि के सपने साकार बने, सचेत अगर सरकार बने। पूर्व नगर गांव ना उजड़ेंगे, पूर्व नगर गांव ना उजड़ेंगे। चाहे बरसे जितना मेघ घने, चाहे बरसे जितना मेघ घने। पछताएंगे मनुष्य जल को खोकर, पछताएंगे मनुष्य जल को खोकर। कब जागेंगे निंद्रा से सोकर, कब जागेंगे निंद्रा से सोकर। पछताएंगे मनुष्य जल को खोकर, कब जागेंगे निंद्रा से सोकर। तब ही जीवन आधार संभव होगा। वृक्ष काटे अगर वृक्ष बीज बोकर, वृक्ष काटे अगर वृक्ष बीज बोकर। पछताएंगे मनुष्य जल को खोकर, कब जागेंगे निंद्रा से सोकर। जीवन आधार तभी संभव होगा, वृक्ष काटे अगर वृक्ष बीज बोकर, वृक्ष काटे अगर वृक्ष बीज बोकर। तो साथियों, जल के संरक्षण के लिए समय समय पर अनेक प्रकार की बातें जो हमारे कर्मचारी हैं वो बताते हैं, हमारे राजनेता हैं वो बताते हैं। क्या हमने भी सोचा कि हमको जीवन को सुरक्षित रखने के लिए स्वयं भी जल प्रबंधन में प्रतिभाग करना होगा, हमें भी जल संरक्षण के लिए आगे आना होगा। क्या हम इस कार्य को कर पाएंगे? हाँ, यदि हम जागरूक बने तो हम इस कार्य को अवश्य कर पाएंगे। जल का संरक्षण बहुत जरूरी है। बूंद बूंद से सागर बन जाता है। आप सबसे निवेदन है, जल का संरक्षण करिए।